जय जगन्नाथ पंकज डेयरी फार्म यूट्यूब चैनल आपको स्वागत। बहुत दिन पर वीडियो नहीं आसी घरे टी प्रोब्लेम होवर वीडियो कर पारि ना तो या पर वीडियो नहीं आसबि। तो आप मैंने बहुत जन कहते आपंकर गाई बिक्री अच्छी कि ना एवं मोर गाई बिक्री ना तो टी टाइम लगे मस 2 मास तापर मो गाई बिक्री अच्छी तो या पर मुझे वीडियो नहीं आसबि। तो आपने देखिए सब गाई एवं रेस्ट कर। तो आज थैंक्स फॉर वाचिंग।